बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, मैं हूं शहबाज और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे है जी ब्रोक्सोल सिरप के बारे में। ये जो ब्रोक्सोल सिरप है ये इस्तेमाल किया जाता है खांसी के लिए। अगर आपको किसी भी किस्म की खांसी है यानी कि कफ़ डिजीज़ है तो आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो है जी 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को। यानी कि खुश्क खांसी है तो आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ व्यूअर, इसके अलावा जो है अगर आपको कोई भी बात समझ नहीं आई तो हमें कमेंट लाजमी करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, अब तक के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।